Hello students, today we'll discuss the second part of matter in our surroundings. So in first part we have discussed the matter, what is matter and what are the properties of matter, then few activities to prove the properties of the particles of matter. So in this part, part 2, we'll discuss the properties of three states of matter. In my previous session, that is in part 2, I have told you that the matter has three states. What are they? They are solid, liquid and gas. Today in this part, we'll discuss the properties of solid, liquid and gas separately. So these are the three states of matter. As you can see, that is the first one is solid, second one is liquid and third one is gas. So at the top, the diagram of the arrangement of the particles in solid, liquid and gas are given, and then the characteristic features of solid, liquid and gases are given. So let me first tell you what are the basic differences between solid, liquid and gas. First thing is that the solid has a fixed shape and definite volume. From the above diagram, you can see that in the solid, the particles are arranged in a definite shape, a hexagonal shape. Okay? But in the liquid, there is no fixed shape. There is no fixed shape like the solid. And again, come to the gas. In the gas, also there is no fixed shape. Okay? Now, again come to the solid. The solid has a volume. It is hexagonal, so we can find out the volume of this solid. So every solid has a particular shape and we can find out the volume. Okay. Liquid has also volume. It has also a fixed volume. Okay. But the gas has no fixed volume. Okay. The next, in the solid you can observe that the space between the particles is very, very less. They are so tightly packed with each other. But when you come to the liquid, there is some amount of space is there. As compared to solid, the space is more in liquid. And when you come to the gas, the space is very large. Okay. Next. In solid, since the particles, interparticular space is very less, particle ke beech mein space bahut kam hai, isiliye they are incompressible. Hum usko agar compress karenge, to uska shape चेंज नहीं होगा या वॉल्यूम चेंज नहीं होगा. लेकिन लिक्विड में क्योंकि स्पेस है पार्टिकल्स के बीच, तो हम उसको अगर कंप्रेस करेंगे तो थोड़ा सा कंप्रेस हो सकता है, लेकिन पूरा कंप्रेसिबल है हम नहीं बोल सकते. सो दैट्स व्हाई इट इज ऑलमोस्ट इनकंप्रेसिबल. लेकिन आप गैस में जाए तो गैस में क्योंकि पार्टिकल्स के बीच ज्यादा स्पेस है, इसीलिए इट इज हाईली कंप्रेसिबल. हम उसको कंप्रेस कर सकते हैं. ठीक है. नेक्स्ट, द सॉलिड हैज हाई डेंसिटी एंड सिंस द पार्टिकल्स आर वेरी टाइटली पैक्ड एंड द मूवमेंट ऑफ पार्टिकल इज नील के बराबर है, ऑलमोस्ट नील, सो they do not diffuse. Diffusion क्या है मैं आपको बाद में बताऊंगी. किसी के साथ mix नहीं होते. ठीक है, जैसे आपका smoke,
एयर के साथ मिक्स हो जाता है, लेकिन कोई सॉलिड एयर के साथ मिक्स नहीं होता, दैट इज कॉल्ड डिफ्यूजन इन सिंपल टर्म्स. वाटर किसी लिक्विड के साथ डिफ्यूज हो जाता है लेकिन आपका सॉलिड नहीं होता. ठीक है, सो हियर द सॉलिड पार्टिकल्स कैनॉट डिफ्यूज, दे हैव हाई डेंसिटी, बट वाटर हैज लोअर डेंसिटी देन सॉलिड एंड दे कैन डिफ्यूज, दे कैन मिक्स विथ अदर लिक्विड. एंड गैसेस आर हाईली डिफ्यूजिबल एंड द डेंसिटी इज वेरी लेस. ओके, देन नेक्स्ट पॉइंट इज द इनर इंटर पार्टिकल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आर वेरी स्ट्रॉन्ग. पार्टिकल के बीच बहुत स्ट्रॉन्ग फोर्स है सॉलिड में, इसीलिए उनके बीच स्पेस बहुत ही कम है या फिर नहीं है. लेकिन लिक्विड में पार्टिकल्स के बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन सॉलिड से थोड़ा कम है लेकिन गैस से ज्यादा है. लेकिन गैस में इंटर पार्टिकुलर फोर्स इज ऑलमोस्ट नील और वेरी वीक, उनके बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ही कम होता है. ओके, सो दीज आर द बेसिक डिफरेंसेस बिटवीन सॉलिड लिक्विड एंड गैसेस. नाउ वील डिस्कस द प्रॉपर्टीज ऑफ स्टेट्स ऑफ मैटर एंड वील कंपेयर द प्रॉपर्टीज ऑफ द थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर. ओके, सो फर्स्ट प्रॉपर्टी इज फिलिंग द कंटेनर. सो यहाँ आप डायग्राम में देख सकते हैं, हमने तीन कंटेनर लिया है. तीन कंटेनर में एक में हमने सॉलिड लिया, एक में लिक्विड लिया, एक में गैस लिया. क्योंकि अब पहले देखिए सॉलिड में और लिक्विड में पार्टिकल्स के बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा है, इसीलिए वो कंटेनर को पूरा फील नहीं कर पा रहे हैं. ठीक है, सॉलिड देखिए जितना क्वांटिटी है उतने जगह पर ही रहा है लेकिन पूरा कंटेनर को फील नहीं कर रहा है. लिक्विड भी कंटेनर को पूरा फील नहीं कर रहा है. लेकिन आप गैस को देखिए, गैस में क्या हो रहा है, क्योंकि उनमें फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं है पार्टिकल्स में, तो एक दूसरे को खींच के नहीं रखते, इसीलिए वो पूरा कंटेनर में फैल जाते हैं. सो दे फील द कंटेनर. सो फीलिंग प्रॉपर्टीज में, फीलिंग कंटेनर प्रॉपर्टीज में हम क्या कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं, सॉलिड एंड लिक्विड में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द पार्टिकल्स आर वेरी हाई, सो दे कैन नॉट फील द कंटेनर बिकॉज दे कैन नॉट गो अवे फ्रॉम ईच अदर. लेकिन गैस में क्योंकि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ही कम है, इसीलिए वो कंटेनर को फील कर सकते हैं. नेक्स्ट प्रॉपर्टी हमने जो डिफरेंस के टाइम, कंपेरिजन के टाइम डिस्कस किए थे, शेप एंड वॉल्यूम. शेप पहले हम पढ़ेंगे. शेप, ड्यू टू लेस अट्रैक्शन फोर्स बिटवीन द पार्टिकल्स, पार्टिकल्स ऑफ लिक्विड एंड गैस कैन इजीली मूव अराउंड, दस दे कैन टेक एनी शेप एज पर द कंटेनर. अभी देखिए सॉलिड का शेप जैसा है वैसे ही रहता है, कंटेनर के हिसाब से अपना शेप चेंज नहीं होता. लेकिन हम अगर एक लिक्विड लेंगे और किसी कंटेनर में रखेंगे तो कंटेनर का शेप जैसा होता है लिक्विड वही शेप ले लेता है. गैस को भी हम किसी कंटेनर में लेंगे तो उसी कंटेनर का ही शेप ले लेगा गैस. ऐसा क्यों होता है, क्योंकि लिक्विड एंड गैस का पार्टिकल्स के बीच में स्पेस होता है और अट्रैक्शन फोर्स जो है वो कम होता है. लेकिन सॉलिड में ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होता है, इसीलिए वो अपना शेप को कभी चेंज नहीं करता. नेक्स्ट है वॉल्यूम. वॉल्यूम गैस का, गैस अपना वॉल्यूम
फिक्स्ड वॉल्यूम नहीं रहता गैस का, क्योंकि वो अपना वॉल्यूम हमेशा चेंज करता रहता है। ऐसा क्यों है? अगेन द सेम रीजन, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द पार्टिकल इज वेरी लेस। ओके, लिक्विड का टू सम एक्सटेंट दे हैव फिक्स्ड वॉल्यूम। ओके, व्हाई? बिकॉज द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द पार्टिकल एज कंपेयर टू द गैस इज मोर। गैस के मुकाबले लिक्विड एंड सॉलिड में जो पार्टिकल्स होते हैं उनका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है ज़्यादा होता है, इसीलिए वो इजीली अपना शेप चेंज नहीं करते, इसीलिए उनका वॉल्यूम भी फिक्स रहता है। ठीक है, नाउ सॉलिड्स कैन चेंज शेप ऑन अप्लाइंग फोर्स एंड लिक्विड एंड गैस डू नॉट नीड फोर्स टू बी अप्लाइड फॉर चेंजिंग शेप। अभी शेप में हम देखिए, अब शेप में हम पढ़ रहे थे कि लिक्विड एंड गैस कैन चेंज देयर शेप बट सॉलिड कैन नॉट चेंज देयर शेप। लेकिन अगर हम फोर्स देंगे या प्रेशर देंगे तो सॉलिड शायद अपना शेप को चेंज कर सकता है, लेकिन लिक्विड और गैस के लिए फोर्स की कोई आवश्यकता नहीं है, ये ऐसे ही अपना शेप को चेंज कर सकते हैं। ओके, जैसे आपको स्पॉन्ज, आप पूछ सकते हैं कि स्पॉन्ज को हम थोड़ा सा स्क्वीज करने से उसका शेप चेंज हो जाता है, वो स्क्वीज हो जाता है, छोटा साइज का हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? दिस इज नॉट बिकॉज ऑफ द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन द पार्टिकल्स ऑफ द सॉलिड। ये इसलिए होता है कि स्पॉन्ज के बीच में जो होल होते हैं उस होल्स में गैसेस होते हैं, और जब हम उसको स्क्वीज करते हैं तो वो एयर जो उस होल के अंदर जो एयर होता है वो एयर निकल जाता है और वो स्क्वीज हो जाता है। ठीक है, सो दैट्स व्हाई द स्पॉन्ज चेंजेस इट्स शेप। सो हियर यू कैन सी हाउ द सॉलिड हैज फिक्स्ड शेप एंड वॉल्यूम। कंटेनर का कोई शेप या वॉल्यूम नहीं ले, शेप नहीं ले रहा है और इसका फिक्स्ड वॉल्यूम है क्योंकि इसका एक फिक्स्ड शेप है। लिक्विड का देखिए, वो कंटेनर का जो शेप है वो कंटेनर का शेप ले रहा है, ये सिलिंड्रिकल है तो लिक्विड का भी सिलिंड्रिकल शेप है। फिर आप गैस में देखिए, पूरा कंटेनर को फिल कर दिया है और उसका भी शेप जो है सिलिंड्रिकल शेप है। ठीक है, और ये वॉल्यूम भी इसका कंटेनर का वॉल्यूम के बराबर होता है, लेकिन यहाँ जो लिक्विड है लिक्विड का फिक्स्ड वॉल्यूम है क्योंकि ये पूरा कंटेनर को फिल नहीं कर रहा है, इसलिए इसका वॉल्यूम फिक्स्ड है लेकिन इसका शेप फिक्स्ड नहीं है। नेक्स्ट, कंप्रेसिबिलिटी एंड रिजिडिटी। कंप्रेसिबिलिटी मतलब क्या है? हम उसको अगर स्क्वीज करें या प्रेशर दे, प्रेशर देने से वो अपना स्टेट चेंज करता है या नहीं, ये हम अभी देखेंगे। पार्टिकल्स के बीच में अगर स्पेस ज़्यादा है तो हम उसको कंप्रेस करने से क्या होगा, उनके बीच जो स्पेस है, पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेस है वो स्पेस कम हो जाएगा और जो मैटर है उसका शेप चेंज हो जाएगा। ठीक है, सो डिक्रीजिंग द स्पेस बिटवीन द पार्टिकल्स by applying pressure is called compressibility. Okay? तो ये compressibility किसके लिए लागू होता है? Solid के लिए, liquid के लिए या gas के लिए? Compressibility लागू होता है सिर्फ gases के लिए, क्योंकि gases में ज़्यादा space होते हैं particles के बीच, लेकिन liquid को हम compress करने से उनके जो पार्टिकल्स के बीच स्पेस होते हैं उसमें ज़्यादा फर्क नहीं आता। ठीक है, सो इसीलिए आपका सॉलिड एंड लिक्विड्स आर नॉट कंप्रेसिबल वेयर एज द गैसेस आर कंप्रेसिबल। एंड वन सच एग्जांपल ऑफ कंप्रेसिबिलिटी ऑफ गैस इज योर सीएनजी। एक्चुअली सीएनजी व्हाट इज? कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। सो एक्चुअली दिस सीएनजी गैस is compressed and it is filled in a cylinder. Similarly, LPG.
एलपीजी इट इज एक्चुअली ए गैस, बट इट व्हेन इट इज कंप्रेस्ड द स्पेस बिटवीन द पार्टिकल्स ऑफ द गैस विल डिक्रीज एंड देन दे बिकम कन्वर्टेड इनटू लिक्विड एंड देन दे आर पैक्ड इन ए और दे आर फिल्ड इन ए सिलेंडर. ओके, सो नाउ नेक्स्ट कैरेक्टर इज रिजिडिटी. सो इट इज द प्रॉपर्टी ऑफ ए सब्सटेंस टू रेजिस्ट द एनी काइंड ऑफ डिफॉर्मेशन लाइक चेंज इन शेप और बींग कंप्रेस्ड. सो रिजिडिटी मतलब क्या है? हार्डनेस, ज्यादा हार्ड है, टाइट है. तो टाइट कौन है? आपका सॉलिड ज्यादा टाइट है, सो इट हैज हाई रिजिडिटी. सो इसका शेप चेंज यूजुअली नहीं होता या ये कंप्रेस नहीं होता. और सॉलिड के साथ अगर हम लिक्विड को कंपेयर करें तो लिक्विड का रिजिडिटी थोड़ा सा कम है. अगर हम गैस के साथ कंपेयर करें तो गैस का एकदम से रिजिडिटी होता ही नहीं है, इसीलिए गैस इज हाईली कंप्रेसिबल. तो यहाँ पर आपका कंप्रेसिबिलिटी का हाउ द कंप्रेसिबिलिटी इज एप्लीकेबल फॉर गैस दैट इज सोन हियर, यहाँ दिखाया जा रहा है. आप देखिए यहाँ पर हमने तीन पिस्टन लिया है. एक में हमने चॉक पाउडर लिया, पूरा भर दिया चॉक पाउडर से. फिर उसके बाद हमने लिया, सेकेंड में हमने लिया वाटर, और थर्ड में हमने लिया सिर्फ एयर है. ठीक है, तो एक में लिया सॉलिड, सेकेंड में हमने लिया लिक्विड, थर्ड में हमने लिया गैस. तो फर्स्ट वाले में हमने जब पिस्टन को हमने प्रेस किया, मतलब कंप्रेस करने की कोशिश किया हमने सॉलिड को, आप क्या देख रहे हैं? यहाँ पर आपका जो चॉक पाउडर है वो कंप्रेस नहीं हो रहा है. इट इज ऑलमोस्ट नील, द कंप्रेसिबिलिटी इज ऑलमोस्ट नील. ठीक है, सेकेंड वाटर में भी देखिए, हम अगर उसको पुश करते हैं पिस्टन को, हम कंप्रेस करना चाहेंगे वाटर को, तो भी वो कंप्रेस नहीं होगा, मतलब पिस्टन मूवमेंट नहीं होगा. ठीक है, पिस्टन का मूवमेंट नहीं हो रहा है. फर्स्ट दो केस में आप ये ऑब्जर्व कर सकते हैं, लेकिन थर्ड केस में क्योंकि एयर था, इसीलिए हम जब पिस्टन को हम जब प्रेस किए तो पिस्टन काफी नीचे चला जाता है. तो पिस्टन काफी नीचे चला जाता है, लेकिन पूरा नीचे चला नहीं जाता, क्योंकि नीचे से हमने कॉर्क से उसको ढक दिया है ताकि एयर बाहर नहीं निकल सके. तो काफी नीचे जाकर वो रुक जाएगा, क्योंकि एयर जितना कंप्रेस होना था एयर को, उतना कंप्रेस होने के बाद और नीचे नहीं जा सकता, क्योंकि एयर का पार्टिकल के बीच जो स्पेस था अभी वो स्पेस पूरी तरह खत्म हो गया, इसीलिए आपका जो पिस्टन और नीचे नहीं जा सकता. तो इससे क्या प्रूव होता है कि सॉलिड और लिक्विड आर इनकम्प्रेसिबल, वो कंप्रेस नहीं हो सकते, बट एयर में, एयर या फिर गैस आपका कंप्रेस हो सकता है. नेक्स्ट, मूविंग थ्रू. कैन यू मूव थ्रू सॉलिड? नो. कैन यू मूव थ्रू लिक्विड? एब्सोल्यूटली यस. कैन यू मूव थ्रू गैस? ऑफ कोर्स वी कैन मूव थ्रू गैस, बट हाउ इज इट पॉसिबल? व्हाई वी कांट मूव थ्रू सॉलिड्स? बिकॉज द सॉलिड हैज द पार्टिकल्स व्हिच आर नॉट हैविंग द स्पेस बिटवीन देम, सो द पार्टिकल्स आर ऑल्सो नॉट मूविंग. सॉलिड में ना पार्टिकल मूव करते हैं ना उनके बीच स्पेस है, इसीलिए हम सॉलिड के थ्रू कभी मूव नहीं कर सकते. लेकिन आपका लिक्विड एंड गैस में पार्टिकल्स के बीच स्पेस होते हैं और पार्टिकल्स भी मूव करते हैं, इसीलिए हम लिक्विड या गैस के बीच हम मूव कर सकते हैं. ओके, सो दिस इज द प्रॉपर्टी, मूविंग थ्रू प्रॉपर्टी. देन फ्लूइडिटी. फ्लूइडिटी, फ्लूइड्स आर द सब्सटेंसेस विच कैन फ्लो, एंड यू नो दैट द फ्लूइड, द फ्लूइडिटी
is applicable for the liquids and gases because the particles of liquid and gas can move. They have Brownian movement. Okay, high rate of Brownian movement. But solids have no fluidity because the particles are almost not moving. Next is density. What is density? Mass per volume. This formula you have to remember. Mass I have already told you, and volume also you know. So the particles in the mass and volume depends upon the closeness of the particles. So more closer are the particle, more is the density. Less closer are the particles, or more distantly the particles are present, less is the density. तो गैस में आपका पार्टिकल्स के बीच ज्यादा स्पेस होते हैं, ज्यादा क्लोजली पैक्ड नहीं होते वो, मोर लूजली पैक्ड होते हैं, इसीलिए गैस का डेंसिटी सबसे कम होता है. और क्योंकि सॉलिड में पार्टिकल्स बहुत क्लोजली पैक्ड होते हैं तो इसीलिए सॉलिड का डेंसिटी सबसे ज्यादा होता है, और लिक्विड का डेंसिटी ये दोनों के बीच होता है. देन डिफ्यूजन. सो डिफ्यूजन इज द प्रोसेस ऑफ मिक्सिंग ऑफ डिफरेंट सब्सटेंसेस विथ ईच अदर, एंड दिस इज पॉसिबल ड्यू टू रैंडम मोशन ऑफ द पार्टिकल्स. सो वेयर डू यू फाइंड द रैंडम मोशन? इट इज इन द लिक्विड एंड इन द गैस, बट इन सॉलिड द रैंडम मोशन इज नॉट देयर. सो द डिफ्यूजन प्रॉपर्टी इज सीन इन केस ऑफ लिक्विड एंड गैस. दैट्स वाई one liquid can mix with another liquid and one gas can mix with another gas. So this is called diffusion of liquid or diffusion of gas. So here I have shown you the diffusion. So diffusion, the rate of diffusion depends upon the temperature. Okay, so when temperature increases, the movement of the particle also increases. The randomness of the particle also increases. So here in the first jar you can see cold water is there, and here we have added a drop of ink. You can see that ink is diffusing very slowly. बहुत धीरे धीरे mix हो रहा है cold water में, क्योंकि यहाँ temperature कम है, इसीलिए water का particle का जो movement है वो स्लो है. और क्योंकि इंक हम जब उसमें डालते हैं तो मूवमेंट कम होने के वजह से बहुत जल्दी से ये डिफ्यूज नहीं होता. सेकेंड केस में रूम टेम्परेचर, मतलब नॉर्मल टेम्परेचर में आपका डिफ्यूजन नॉर्मली हो रहा है. धीरे धीरे आपका जैसे मिक्स होना है वाटर के साथ, वैसे इंक का ड्रॉप आपका मिक्स हो रहा है. लेकिन आप हॉट वाटर में देखिए, हमने जब पानी को गर्म कर दिया तो क्या होता है, पानी में जो पार्टिकल्स है उसका मूवमेंट बहुत बढ़ जाता है, रैंडम मूवमेंट बढ़ जाता है, जिसके वजह से हमने जब ड्रॉप ऑफ इंक डाला उसमें तो क्या होता है, इंक ड्रॉप का जो पार्टिकल्स है वो भी धक्का खाता है लिक्विड का पार्टिकल से, और बहुत जल्दी ही वो मिक्स हो जाता है वाटर के साथ. सो दिस मिक्सिंग नेचर इज कॉल्ड डिफ्यूजन. सो इन कोल्ड वाटर द रेट ऑफ डिफ्यूजन इज वेरी स्लो. In room temperature, the diffusion is normal, and in hot water, the diffusion is very high. So here are some examples of diffusion. First example is, if a bottle of perfume is opened in one corner of a room, it spreads in the whole room by the process of diffusion, because the particles of the perfume diffuse in the air. Second example, if we drop a little ink in the beaker of water, it will spread by itself in the beaker of water, which I have already shown you in the picture, okay, in the previous picture. The third example is, your aquatic animals take the oxygen and carbon dioxide for their survival because of diffusion. Do you know how the fish gets its oxygen from the water? In the water,
The oxygen is in the dissolved condition. Oxygen dissolved होता है water में, उसी water से oxygen diffuse होता है into the body, diffuses into the body of the fishes. Fish का जो gill होता है, gill में blood supply होता है, तो पानी से oxygen blood के अंदर, gill में जो blood होता है, blood के अंदर वो diffuse होता है. ठीक है, ठीक उसी तरह आपका कार्बन डाइऑक्साइड, ब्लड से कार्बन डाइऑक्साइड वाटर में डिफ्यूज होके बाहर आता है. सो दीज आर द सम ऑफ द एग्जांपल्स ऑफ डिफ्यूजन. नेक्स्ट प्रेशर. द गैसेस कैन एक्सर्ट प्रेशर ऑन द वॉल ऑफ द कंटेनर इन व्हिच दे आर कंटेन्ड. This is very very important. So why the gas can exert pressure? Why not the solid? Because the gas particles are in highly movable condition. They have high kinetic energy. So when they are moving randomly and rapidly, they strike to the wall of the container. That's why they exert pressure on the wall of the container. Similarly, the liquid also exert pressure on the wall of the container because the particles of the liquid are also in moving condition. But as compared to gas, the pressure exerted by liquid is less. But the solid can never exert pressure on the wall of its कंटेनर बिकॉज इसका एक डेफिनेट शेप होता है, डेफिनेट वॉल्यूम होता है और उसका जो पार्टिकल्स होते हैं, पार्टिकल्स मूवमेंट नहीं करते, तो कहाँ पर धक्का लगेंगे, किसके ऊपर प्रेशर डालेंगे. ठीक है, जब मूवमेंट ही नहीं होता, तो इसीलिए गैस और लिक्विड कैन एक्सर्ट प्रेशर ऑन द वॉल ऑफ इट्स कंटेनर बट द सॉलिड कैन नॉट एक्सर्ट प्रेशर ऑन द वॉल ऑफ इट्स कंटेनर. The next most important thing is measurement of temperature. So we have discussed how the temperature is one of the most important factor that affects the movement of the particles in a matter. But how to measure the temperature of a matter? So there are two units. One is Kelvin. Kelvin is the SI unit of temperature. And we have to correlate these two units, and these two units are interconvertible. Okay, the single symbol for Kelvin is K, and the scale of Kelvin is used widely because of its many advantages over the degree Celsius. Okay, because in Kelvin scale, temperature are written in positive. Now, what is the what value of Kelvin is equivalent to what value of degree Celsius? So, degree Celsius is another unit of temperature, another measure of temperature, which is written as degree Celsius, degree C. It is read as degree Celsius. So, 0 degree Celsius means 273 Kelvin. So 273 Kelvin is equal to 0 degree Celsius. So when a substance is in its freezing condition, then its temperature is 0 or below 0. So suppose we have to take it as a 0. So 0 degree Celsius is the freezing point of the water, and 273 Kelvin is the freezing point of the water. So water ka freezing point hum Kelvin aur degree Celsius mein kaise express karenge? Water ka freezing point hai 273 Kelvin ya 0 degree Celsius. Theek hai? ठीक उसी तरह आपका
बॉइलिंग पॉइंट, कब बॉयल होता है वाटर? हम सब जानते हैं कि 100 डिग्री सेल्सियस में वाटर बॉयल होता है, सो इट इज द बॉइलिंग टेम्परेचर और बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर. तो 100 डिग्री सेल्सियस इज द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर, बट व्हाट इज इट्स वैल्यू इन केल्विन? केल्विन में इसका वैल्यू क्या है? 0 डिग्री सेल्सियस इज इक्वल टू 273 के. तो 100 डिग्री सेल्सियस इज इक्वल टू 100 प्लस 273 इज इक्वल टू 373 केल्विन इज द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर. ओके, सो दिस इज हाउ द फ्रीजिंग सॉरी द डिग्री सेल्सियस स्केल एंड योर केल्विन स्केल आर रिलेटेड टू ईच अदर, बट द केल्विन स्केल इज ऑफ वाइडर यूज. ओके, एंड रिमेंबर एट केल्विन स्केल -273 केल्विन इज कंसिडर्ड एज द एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर. ठीक है, सो आई होप इट इज क्लियर टू यू ऑल द दैट इज प्रॉपर्टीज ऑफ डिफरेंट स्टेट्स ऑफ मैटर, हाउ दे आर कंपेयर्ड विथ वन अनदर एंड हाउ दे आर डिफरेंट फ्रॉम वन अनदर, हाउ व्हाट आर द सिमिलरिटीज बिटवीन देम, दैट ऑल्सो वी डिस्कस्ड. एंड आई होप यू लाइक दिस वीडियो. And if you have not subscribed this channel, please subscribe this so that you can see all the videos of all the classes, not only class 9th, even in 10th class also, when you will go to class 10th, that time also you can see the videos of class 10th, then 11th and 12th. So please subscribe the channel and press the bell icon so that you will get the notification as soon as any video is uploaded. Okay, children, thank you.